सुबह के पहले पहर में जब पूरी दुनिया सो रही होती है, तब प्रकृति अपना गीत गा रही होती है। हर एक पक्षी जैसे किसी अनजान धुन का हिस्सा हो। न शब्द, न भाषा, सिर्फ एक मधुर आवाज। आज जो दिल को सुकून देती है और मन को शांत करती है। ये आवाजें हमें याद दिलाती हैं, असली खुशी शोर में नहीं, सन्नाटे में छिपे उन पलों में होती है। बंद आंखों से महसूस कीजिए, प्रकृति का ये गीत सिर्फ आपके लिए।